खरगोन जिले के भगवानपुरा में बुधवार को वनांचल ग्राम सिरवेल क्षेत्र में बुधवार को मूसलाधार बारिश होने से पूरा क्षेत्र तरबतर हो गया व भगवानपुरा, धूलकोट, पिपली झोपा, बिस्टान सहित आसपास क्षेत्र में अच्छी बारिश होने के संकेत मिले एवं सिरवेल महादेव में नदी नाले उफान पर आए। मूसलाधार बारिश से किसानों के चेहरे पर रौनक देखने को मिली है, साथ ही फसलों को भी जीवन दान मिला है। वहीं मौसम विभाग ने भी आगामी दिनों में भारी बारिश के संकेत दिए हैं।